चीन आखिर 50 साल आगे कैसे चले गए, ये समझना हो तो शंघाई रेलवे स्टेशन को देख लीजिए। वहां एक साथ 200 बुलेट ट्रेन खड़ी होती हैं और हर एक की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर प्रति घंटे से भी अधिक होती है। ट्रेन की स्टेबिलिटी इतनी बेहतरीन है कि एक सिक्का भी हिले बिना खड़ा रह सकता है। इसके विपरीत हमारे मुंबई स्टेशन पर आम जनता के लिए लोकल ट्रेन में सफर करना ही एक चुनौती है। चीन की सरकार यह भली भांति समझती है कि परिवहन जितना तेज होगा, देश की तरक्की भी उतनी ही रफ्तार से होगी। वैसे आपको क्या लगता है? कमेंट में जरूर बताएं।